क्या आप अपने बेडरूम या ऑफिस के लिए एक कॉम्पैक्ट और एफिशिएंट कूलिंग इक्विपमेंट ढूंढ रहे हैं? बीपीएल का ये 45 लीटर मिनी बार रेफ्रिजरेटर एक बेहतरीन विकल्प है। ये शानदार डिजाइन और स्मार्ट टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जो आपके बेवरेजेस को हमेशा फ्रेश और चिल रखता है। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड अश्योर्ड वारंटी। इस रेफ्रिजरेटर का स्लीक ब्लैक कलर और कर्व डोर डिजाइन इसे बेहद प्रीमियम और स्टाइलिश लुक देता है। इसके कॉम्पैक्ट डायमेंशंस इसे ऑफिस, बेडरूम या छोटे स्पेसेस में बहुत आसानी से फिट कर देते हैं। इसकी मजबूत मेटल बॉडी बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी इंश्योर करती है। इसके ऑटोमेटिक क्लोजिंग डोर्स इसे डेली यूज में बहुत कन्वीनियंट बनाते हैं। साथ ही इसके कंप्रेसर पर पूरे 5 साल की वारंटी मिलती है, जो आपको लंबे समय तक बिना किसी प्रॉब्लम के रिलायबल कूलिंग परफॉर्मेंस का पूरा भरोसा देती है। एनर्जी एफिशिएंसी एंड स्मार्ट स्टोरेज। पावर सेविंग्स के मामले में ये मिनी रेफ्रिजरेटर बहुत शानदार और हाईली एफिशिएंट है। अपनी 2 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ ये एनुअल बेसिस पर केवल 175 यूनिट्स बिजली कंज्यूम करता है, जिससे बिल्स में भारी बचत होती है। इसके अंदर बेहतरीन स्टोरेज फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है, जिसमें बेवरेजेस को चिल्ड रखने के लिए एक डेडिकेटेड चिलर ट्रे मौजूद है। भारी आइटम्स के लिए मजबूत टॉफिन्ड ग्लास शेल्फ और डोर में बड़े बॉटल रैक की मदद से आप अपना सारा सामान सुरक्षित तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।